हेलो फ्रेंड्स, आज मैं MSI GF75 रैम अपडेट करूँगा। ये 8 GB रैम है, ए डेटा का 32 DDR4 8 GB रैम और 8 GB रैम यहाँ पे ऑलरेडी इंस्टॉल है। और एक मैं HDD लगाऊंगा 1 TB का, ये भी इंस्टॉल करूँगा। तो ये है मेरा लैपटॉप MSI GF75। इसको मैंने अनस्क्रू कर दिया, ये देख सकते हैं आप, स्क्रू है, इसको मैंने अनस्क्रू कर दिया ऑलरेडी, आप देख सकते हैं। ये है इसका मदरबोर्ड, ये 500 GB का SSD है, NVMe SSD। ये CPU है, ये GPU है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 8 GB रैम ऑलरेडी इंस्टॉल है और एक स्लॉट दिया हुआ है, ये खाली है। तो मैं ये रैम 8 GB रैम इंस्टॉल कर दूंगा तो ये 16 GB हो जाएगा ऑलरेडी। आप देख सकते हैं ये खाली है, इसको और ये 2 लॉक है, इसको मैं पीछे कर दूंगा, थोड़ा टाइट है। दो साइड पे 2 लोग हैं, इसको डाल के इसको सेट कर दिया, रैम इंस्टॉल हो गया। और एक SSD और HDD लगाने का स्लॉट है, खाली है। यहाँ पे SSD दिया हुआ है, NVMe SSD। ये एक हार्ड डिस्क है, HDD है ये 1 TB का, इसको मैं इंस्टॉल कर दूँगा। घुसा दिया मैंने इसको, ये हो गया। इसका बैटरी है, मेरा काम हो गया। इसको पे लगा देता हूँ। पॉज करो। मैं इसको आपको दिखाऊंगा। मैं अलग से कीबोर्ड करता हूँ इसके लिए, इसलिए इसको बंद कर दिया, और गैस वगैरह लगती है इसलिए। सोलह GB रैम आ चुका है। लाइट दिया होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे 2 ड्राइव आ चुका है, एक SSD है और एक HDD है।